अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों अजीज़ों, कैसे हैं? खैरियत से ठीक ठाक हैं। आज की ये छोटी सी वीडियो है और इंतहाई इंफॉर्मेटिव है। अमूमन हम क्या करते हैं, जब ये पानी का कटोरा साफ़ करना होता है तो हम इसको पानी मार के कड़ यूँ करके फेंक देते हैं। सही है, यूँ पानी मारा, थोड़ा डाला और यूँ फेंका और हम समझे कि ये साफ़ हो गया, बल्कि इसमें जो है ना कुछ दिख भी नहीं रहा होता है। हम कहते हैं वाकई साफ़ है। अच्छा, अब उस साफ़ शुदा बर्तन में आप जब यूँ हाथ मारेगा ना, यूँ आप देखेंगे चिकनाहट है। सही है, वो चिकनाहट खतरनाक है, बेसिकली वो फंगस है। ठीक है, अब आप बोलोगे यार उससे छुटकारा कैसे पाएंगे हम लोग। ये देखें, इस किस्म का एक ब्रश ले लें। ठीक है, ये मार्केट में 30-40 रुपए का मिल जाएगा। ठीक है, आपने अच्छा या तो ये ब्रश ले सकते हैं या फिर वो बर्तन धोने वाला स्पंज ले सकते हैं। ठीक है, वो इसमें आप मारेंगे ना धोते वक्त, सही है, फिर ये सेट हो जाएगा। ये जो है ना इंतहाई ज़रूरी और इंतहाई अहम वीडियो इसलिए है क्योंकि हम अक्सर औकात जब अपने परिंदे का बर्तन साफ़ करते हैं या धोते हैं, तब हम समझते हैं कि यार ठीक है, बेहतरीन है, धो दिया, पर बर्तन तो धुल गए, अब क्यों परिंदे हमारे मर रहे हैं। वो सर, एक मरने की वजह ये भी होती है कि आप बर्तन अपना सही तरीके से नहीं धोते। आपको कुछ इस तरह का चाहिए होता है जिससे आप इसकी चिकनाहट ख़त्म करें। परिंदे का पानी जब भी आप निकालेंगे, इसमें से अगर ये मैं निकालूं, पिंजरे में से निकालूंगा, पानी फेंकूंगा, ठीक है, भले ऊपर से जितना भी पानी इसमें डाल के यूं थोड़ा सा हिला के इसमें जो है ना गिरा दूं पानी, इसमें चिकनाहट फिर भी होगी। ये चिकनाहट जब तक नहीं जाएगी जब तक मैं किसी चीज़ से इसको साफ़ नहीं करूँगा। तो थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए। इससे आपके पिंजरों की, परिंदों की जो है ना बीमारियां भी ख़त्म हो जाएंगी और वो मरेंगे भी नहीं। थैंक यू सो मच। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि इस हमारी हौसला अफजाई हो और हम इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके सामने लाते रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।